अभी देखिएगा, जो केस हुआ था एमपी में, डॉक्टर को अरेस्ट कर लिया। अभी हम्म। डॉक्टर को अरेस्ट करना तो क्योंकि वो अभी उसका कफ सिरप तो डॉक्टर ने नहीं बनाया ना, डॉक्टर वो हम्म। कफ सिरप पीडियाट्रिशियन है, 20 साल से प्रैक्टिस कर रहा है। अभी देखिए, अगर सोल्जर का बंदूक नहीं काम करता है, आप सोल्जर हम्म। को थोड़ी कोर्ट मार्शियल करोगे, क्योंकि उसका हम्म। बंदूक बंदूक जिसने बनाया है, वो उसका अगर हथियार ही ठीक नहीं है। तो अभी ये क्या है कि ये डॉक्टर्स के ऊपर हर चीज डॉक्टर को स्केपगोट बना दिया जाता है, उसको हम्म। जिम्मेदार किया जाता है। लोगों को हम्म। शायद डाइवर्ट करते अटेंशन, एक्चुअल जो मैन्युफैक्चरर है एक प्रकार का, ये काफी इनके कंटैक्ट्स रहते हैं, करप्शन तो है ही। ये तो 1986 में बताया था हम्म। जस्टिस बख्तावर लेंटिन ने।